So let us start with the next question. Question number fourth. Of course, we are solving next set. Two light waves. Superimposing at the midpoint of the screen are coming from coherent source of light with phase difference of 3 pi. Their amplitudes are 1 centimeter each. The resultant amplitude at the given point will be. Question simple है. They are just trying to confuse you. क्योंकि आपको पता है स्क्रीन का जो मिड पॉइंट होता है दैट नॉर्मली अपीयर्स ब्राइट, लेकिन वो कब? वो तब जब आपके पास जो दो स्लिट्स है, दो स्लिट्स में से व्हेन यू हैव फ्रॉम दिस टू स्लिट्स वेव्स विच आर कमिंग फ्रॉम दिस टू स्लिट्स डू नॉट हैव एनी फेज डिफरेंस. When the waves coming from these two slits do not have any phase difference, then the center of the screen is bright. But otherwise, अगर ऐसा नहीं है तो फिर आपको सेंटर पे ब्राइट मिलेगा ही, ऐसा नहीं बोल सकते. It will depend on phase difference. तो आपको क्या पूछा है? आपको पूछा है resultant amplitude कितना, कहाँ पे mid point. Simple. Do you remember resultant amplitude का formula? R equal to under root of A1 square plus A2 square plus 2A1 A2 cos of phase difference. Simple. A1 kitna? 1. 1 square plus 2 into 1 into 1 cos of 3 pi. What is cos of 3 pi? Minus 1. Cos of pi, 3 pi, 5 pi, 7 pi. Ye sare ke sare hote hai minus 1. तो 1 plus 1 मतलब ये 2 आ गया, राइट? ये 2 आ गया, ये 2 into 1 into 1 into -1, क्योंकि cos 3 pi is -1, तो 2 minus 2 मतलब कितना? 0. तो इन दिस केस यू हैव रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड एट द सेंटर 0, मतलब द सेंटर विल बी डार्क. नेक्स्ट क्वेश्चन. लाइट from two coherent sources of same amplitude and wavelength illuminates the screen. The intensity of central maximum is I0 if the source were incoherent. Ab incoherent matlab kya? Coherent matlab kya? Coherent matlab phase difference is 0. Incoherent matlab phase difference is 90 degree, pi by 2. Ye kahin pe likh lo, kyunki har baar aapko nahi batayenge ki phase difference is pi by 2. फेज डिफरेंस 5/2 मतलब 90 डिग्री मतलब इनकोहेरेंट सोर्सेस. ओके, द इंटेंसिटी एट द सेम पॉइंट विल बी गुड. तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू रिमेंबर, आपको एक इक्वेशन डिराइव करके दिया था मैंने. इफ यू डोंट रिमेंबर नो इश्यूज, हम वापस कर लेंगे. रिजल्टेंट इंटेंसिटी अगर आपको याद होगा एट अ पॉइंट इज I1 plus I2 plus 2 root I1 root I2 cos of phase difference pi. Good. आपको पता होना चाहिए कि जब amplitude same हो तो intensity भी same होता है. So if A1 equal to A2 equal to A, then I1 equal to I2 equal to I. तो therefore resultant intensity का equation होगा I plus 2 root I cos of pi, right? पहले मैं general formula बना रहा हूँ जो हमको already पता होना चाहिए था, but we are making it. So you have IR resultant intensity 2I plus 2 root I is again I cos of pi. 2I को आप निकाल लो यहाँ से common, 1 plus cos pi. You know, 1 plus cos it is 2 cos square theta by 2. So 2i, 2 cos square 5 by 2. Is 2 ko cancel mat kar dena. You cannot cancel it. Aur ye humne pichle bhi ek example mein dekha tha ki resultant intensity at a point turns out to be 4i cos square 5 by 2. Hai na, 2 into 2, 4. Right? Ab agar aapko pata hota ये फॉर्मूला तो सॉल्यूशन यहां से स्टार्ट होगा. तो अब पहले क्या बोला है आपको? पहले बोला है टू कोहेरेंट सोर्सेस, मतलब पहला ऐसा था कि सोर्सेस कोहेरेंट थे. तो केस वन मतलब कोहेरेंट सोर्सेस, और कोहेरेंट सोर्सेस का मतलब ये होता है कि फेज डिफरेंसेस
जीरो। इसका मतलब रिजल्टेंट इंटेंसिटी आईआर, जिसको इन्होंने नाम क्या दिया है, आई जीरो। दे आर कॉलिंग द सेम इंटेंसिटी एज आई जीरो, ठीक है। इट इज फोर आई कॉस स्क्वायर जीरो बाय टू जीरो। व्हाट इज कॉस स्क्वायर जीरो, वन, बिकॉज कॉस जीरो इज वन। देयरफॉर आई जीरो आपको क्या मिल गया, फोर इंटू आई, इक्वेशन नंबर वन। अब केस टू, केस टू एज आई टोल्ड यू, इनकोहेरेंट सोर्सेस, इनकोहेरेंट सोर्सेस मतलब फेज डिफरेंस है पाई बाय टू, मतलब 90 डिग्री। अगर 90 डिग्री है तो देन इन दिस केस यू विल हैव रिजल्टेंट इंटेंसिटी आईआर एज 4i cos स्क्वायर 90 बाय 2। फाइव की वैल्यू 90 बाय 2 45, cos 45 1 बाय रूट 2, उसका स्क्वायर 1 बाय 2, तो ये आ जाएगा 2, राइट। लेकिन 4i क्या था, आई जीरो, तो ये क्या मिल गया आपको, आई जीरो बाय टू हो गया। ये तो पूछा है द इंटेंसिटी एट द सेम पॉइंट विल बी, जैसे प्रिंटिंग मिस्टेक है यहाँ पे, आई जीरो बाय टू, ऑप्शन नंबर डी। उसी पॉइंट पे अगर इनकोहेरेंट सोर्सेस होते तो इंटेंसिटी कितना, आई जीरो बाय टू। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट टू डिस्टर्बेंसेस, डिस्टर्बेंस मतलब टू वेव्स अराइविंग एट अ पॉइंट पी हैव फेज डिफरेंस ऑफ पाई बाय थ्री। द इंटेंसिटी ऑफ दिस पॉइंट एक्सप्रेस्ड एज अ फ्रैक्शन ऑफ मैक्सिमम इंटेंसिटी इज, अगेन अ जोक। देखो अभी अभी मैंने आपको बताया कि आई आर इज फोर आई कॉस स्क्वायर फाइव बाय टू। फॉर मैक्सिमम इंटेंसिटी, फॉर मैक्सिमम इंटेंसिटी फाई की वैल्यू होती है जीरो, और उसी केस में आपने आई आर को बोल दिया आई जीरो। अभी अभी तो हमने देखा तो क्या आएगा, ये हो रहा है, राइट। वही तो किया था यहाँ पे, राइट। सिर्फ आपको बोला है कि अगर पाई बाय थ्री होता क्या फेज डिफरेंस, तो उस केस में इफ फाई इज पाई बाय थ्री, पाई बाय थ्री मतलब 60 डिग्री, तो आई आर विल बी इक्वल टू फोर आई, फोर आई राइट कॉस स्क्वायर 60 बाय 2। व्हाट इज 60 बाय 2, 30। नो, कैसे क्या, रूट 3 बाय 2, रूट 3 बाय 2 का स्क्वायर होगा ना, 60 बाय 2 इज 30, कॉस 30 कितना, रूट 3 बाय 2 का स्क्वायर कितना, 3 बाय 4, 3 बाय 4, 4 और 4 कैंसिल, तो कितना आया, 3 आए, 3 आया, गुड। आपको पूछा क्या है, आपको पूछा है कि अगर पाई बाय थ्री फेज डिफरेंस होता तो इंटेंसिटी ऑफ दिस पॉइंट एज अ फ्रैक्शन ऑफ मैक्सिमम इंटेंसिटी, अरे मतलब पूछा आपको यह है कि आई आर अपॉन आई जीरो कितना, उस पी पॉइंट पे जो रिजल्टेंट इंटेंसिटी है वो क्या बोला है आपने, आई आर अपॉन आई जीरो कितना, इतना ही तो पूछा है। व्हाट इज आई आर, 3i, करेक्ट। व्हाट इज दिस, 4i, 4i कैंसिल एंड कैंसिल, तो आई आर कितना आया, 3 बाय 4 आई जीरो, 3 बाय 4 आई जीरो, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, टू मोनोक्रोमैटिक लाइट वेव्स ऑफ एम्पलीट्यूड 3a एंड 2a इंटरफेरिंग एट अ पॉइंट हैविंग अ फेज डिफरेंस ऑफ 60 डिग्री, द इंटेंसिटी एट दैट पॉइंट विल बी प्रोपोर्शनल टू, जोक। Why joke? Because it is a joke. Resultant intensity is proportional to resultant amplitude ka square. Resultant amplitude is nothing but, if you remember, a1 square plus a2 square plus 2a1 a2 cos of pi. a1 square, a1 kitna? 3a. 3a ka square, 9a square. a2 kitna? 2a. 2a ka square matlab 4a square. 2 into 3a. into 2a into cos of कितना 60 degrees, very good। तो ये आ गया आपका 13a square, ये आ गया आपका, well by the way एक काम करो, ठीक है, सिर्फ इसी step को मैं नीचे लिख लेता हूँ, what is cos of 60, 1/2, very good, 1/2, ये और ये cancel,
6, 4, 10, and 9, 19. 19 A square, option number D. So this question you can actually solve orally. Sirf ek cheez yaad rakhna, jab bhi phase difference 60 ho, to ye half hoga. Half matlab 2 aur 2 cancel hoga, matlab a1 square plus a2 square plus 2a1 a2 hoga. Ab a1 square 9a square, a2 square 4a square, a1 into a2 6a square, 9 plus 4 plus 6 19. Done. Next question. This is a question which you can solve orally if you want. If you don't want, then you have to solve this. Dekho pehle question padh lo. Two sources of light of wavelength 2500 angstrom and 3500 angstrom are used in Young's double slit experiment simultaneously. So first of all, because simultaneously use kiya hai, to do interference pattern banne wale hai. Aage bola hai, which order of fringes of two wavelength pattern coincide? So just to tell you, if you have understood interference very well, तो आपको ये पता होगा कि immediately question पढ़ते पढ़ते एक का wavelength 25 था, एक का 3500 था. Okay, fringe width, do you remember fringe width? Lambda d by small d. तो capital D और small d तो fix है क्योंकि same experimental setup है. तो screen से slit का distance capital D fix है, slit to slit distance भी fix है. Change क्या हुआ? वेवलेंथ. इसका मतलब फ्रिंज विड्थ किस पे डिपेंड करेगा? सिर्फ वेवलेंथ, और वो भी कैसे? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. मतलब जिसका वेवलेंथ कम उसका फ्रिंज विड्थ कम. एक्सेलेंट. अब जस्ट फॉर अ रेफरेंस ये सेंटर मान लेता हूं, ये जो मैंने लाइन दिखाई है ना, ये मैं ऐसा इमेजिन कर रहा हूं कि ये सेंटर ऑफ द स्क्रीन है. करेक्ट, राइट. अब आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है? आपके पास दो वेवलेंथ है, तो दो वेवलेंथ है तो डेफिनेटली दोनों वेवलेंथ अपना अपना इंटरफेरेंस पैटर्न बनाएंगे. और ऑब्वियसली ऑफ कोर्स जिसका वेवलेंथ होगा कम उसका फ्रिंज का विड्थ भी होगा कम. ये सेंटर, मैं एक रेफरेंस लाइन डमी लाइन ड्रॉ कर रहा हूं और ये डमी लाइन मैं बाद में हटा दूंगा. It is just for reference. That's it. Okay. So आपको ऐसा मिलने वाला है. I need few bands to show क्योंकि it is important for us to show few bands. नहीं तो नहीं समझेगा question. तो समझने के लिए you have to show some bands. Right. ये हो गया पहला wavelength. कौन सा? 2500 का. गुड. अब दूसरा जो वेवलेंथ है, वेवलेंथ ज्यादा है तो फ्रिंज विड्थ भी ज्यादा होगा. वेरी गुड. तो फ्रिंज विड्थ भी इसका ज्यादा ही होगा. फाइन. तो यू हैव समथिंग लाइक दैट. अब सेंटर पे ये भी ब्राइट बनाएगा. करेक्ट. उसके बाद ऑब्वियसली मुझे सेंटर जो है वो सेंटर दिखाना पड़ेगा कि दिस इज सेंटर. तो एनीवेज दिस इज सेंटर, यहाँ पे है सेंटर क्योंकि क्वेश्चन ओवरली सॉल्व होगा अगर इतना समझेगा तो. सेंटर. गुड. आपको पता है ब्राइट और डार्क फ्रिंज का विड्थ क्या होता है? सेम होता है. तो मैंने सेम विड्थ बता दिया. ये ऐसा आ गया, समथिंग लाइक दिस. गुड गुड. अब इमेजिन imagine, imagine this one here. ये है पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा ब्राइट. क्योंकि सेंटर को जीरो ऑर्डर बोलते हैं ना, तो सेंटर मतलब जीरो ऑर्डर बन गया. तो ये आ गया आपका पांचवा ब्राइट, यहाँ पे फिफ्थ ब्राइट. सिमिलरली ये जीरो ऑर्डर, ये फर्स्ट ऑर्डर, ये सेकेंड ऑर्डर, फिर थर्ड ऑर्डर एंड सो ऑन सो फोर्थ. करेक्ट. अब ऑप्शंस पढ़ो. थर्ड ऑर्डर ऑफ फर्स्ट सोर्स, थर्ड ऑर्डर ऑफ फर्स्ट सोर्स एंड फिफ्थ ऑर्डर ऑफ सेकेंड. ओके. पहले सोर्स का थर्ड मतलब कितना डिस्टेंस? इतना डिस्टेंस, राइट? इतना डिस्टेंस, राइट?
व्हाट हैव यू अंडरस्टूड, जिसका वेवलेंथ कम उसका फ्रिंज विड्थ कम, जिसका वेवलेंथ ज्यादा उसका फ्रिंज विड्थ ज्यादा। तो जब जिस पॉइंट पे पूछा तो यही है कि कौन से कोइंसाइड हो रहे हैं, है ना, जिस पॉइंट पे पहले का तीसरा बैंड है दूसरे का तो तीन से कम ही होगा, क्योंकि दूसरे का फ्रिंज विड्थ ज्यादा था, उतने ही डिस्टेंस में इसके कम बैंड फिट होने वाले, करेक्ट। तो हाउ कम इट इज पॉसिबल कि तीसरा थर्ड ऑर्डर ऑफ फर्स्ट एंड फिफ्थ ऑफ सेकेंड कैसे ओवरलैप होंगे, हो नहीं सकते। यू विल अंडरस्टैंड ओनली इफ यू नो इंटरफेरेंस वेरी वेल। फ्रिंज विड्थ वेवलेंथ पर डिपेंड करता है, जिसका वेवलेंथ कम उसका फ्रिंज विड्थ कम, करेक्ट, क्लियर यहां तक। और आपको क्या पूछा है, मतलब पहला वेवलेंथ कौन सा था 2500, उसके फ्रिंज विड्थ कम होंगे, और दूसरा कौन था 3500, उसके फ्रिंज विड्थ ज्यादा होंगे। तो पहले पैटर्न देख लो। अब आपको बोला है कि तीसरा किसका, तीसरा पहले का, और पांचवा कैसे कोइंसाइड हो सकता है, क्योंकि तीसरा मतलब पहले पैटर्न का तीसरा उतने ही डिस्टेंस में दूसरे पैटर्न के एक या दो से ज्यादा हो ही नहीं सकते, बिकॉज इसका फ्रिंज विड्थ ज्यादा था। उतने ही डिस्टेंस में, कितने डिस्टेंस में, जो रेड लाइन दिखाई ना मैंने, इतने ही डिस्टेंस में सेकेंड वेवलेंथ के कम, तीन से कम बैंड आने वाले हैं, तो कैसे पांचवा आएगा, आ सकता है क्या? नहीं, मतलब ये तो होगा नहीं। फिफ्थ ऑफ फर्स्ट एंड फिफ्थ ऑफ सेकेंड कैसे हो सकता है, वही सेम लॉजिक, वो कब होता है जब दोनों का वेवलेंथ सेम होता, राइट, तो वो भी नहीं हो सकता। और चौथा ऑप्शन तो रिपीट हुआ है, तो वो भी नहीं हो सकता, तो होगा कौन सा, पता सी नहीं, बी, राइट, करेक्ट। अब ठीक है, अगर आपको सॉल्व करना ही है तो सॉल्व करो, फिर सॉल्व करते हैं। सेवेंथ ऑर्डर ऑफ फर्स्ट एंड फिफ्थ ऑफ सेकेंड, आपको बता दिया सेवेंथ ऑर्डर ऑफ फर्स्ट एंड फिफ्थ ऑफ सेकेंड, तो दोनों में डिफरेंस कितना है, दो। अब मैंने आपको पहले ही बताया है क्वेश्चन स्टार्ट करते टाइम पे एक्सपेरिमेंटल सेटअप चेंज किया था क्या आपने, नहीं, मतलब दोनों सोर्सेस जहां पे रखे हैं वो पोजीशंस सेम है, राइट, मतलब स्लिट टू स्क्रीन डिस्टेंस सेम है, स्लिट टू स्लिट डिस्टेंस भी सेम है, मतलब दोनों ने इक्वल पार्ट ट्रेवल किया होगा, तो पाथ डिफरेंस भी होगा सेम, मतलब वापस से वही आ गए n1 लैम्डा 1 इक्वल टू n2 लैम्डा 2। अब ये जो n1 है ये पहले के फ्रिंज विड्थ है, मतलब पहले का नंबर ऑफ ब्राइट फ्रिंज, मैं इसको n मान लेता हूं, राइट, n मान लेते हैं, और इसको लैम्डा 1। अब मैंने ऑलरेडी बताया कि गिवन डिस्टेंस में क्या होने वाला है, गिवन डिस्टेंस में पहले वेवलेंथ के ज्यादा फ्रिंजेस आएंगे, राइट, अगर ये n है तो ये n माइनस समथिंग आएगा, राइट, और ऊपर से डिफरेंस कितना बताया आपको, दो का, तो कितना आएगा n-2। उतने ही डिस्टेंस में सेकेंड वेवलेंथ के कम फ्रिंजेस आएंगे ना, अगर ये n है तो ये n-2 आएगा, लैम्डा 2, राइट। अब n, व्हाट इज लैम्डा 1, 2500, n-2, व्हाट इज लैम्डा 2, 3500, गया 5s and 7s, तो ये 5n और ये 7n-14, इसको शिफ्ट कर दो, 7n-5n इक्वल टू 14, तो 2n इक्वल टू 14, तो n इक्वल टू 7, लेकिन n किसके लिए रिप्रेजेंट किया आपने, पहले के लिए, हाँ, तो पहले का कौन सा, सातवा, तो सात में से दो गए, दूसरा कितना, पांचवा, डन। आगे ऑप्शन नंबर बी, गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन अ डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट द डिस्टेंस बिटवीन द स्लिट्स इज डी, ओके, द स्क्रीन इज एट अ डिस्टेंस कैपिटल डी फ्रॉम द स्लिट्स, तो आपके पास दो स्लिट्स है, ये यहाँ पे एक स्क्रीन है, और ये जो लाइन मैंने बीच में ड्रॉ की है ये सेंटर ऑफ द स्क्रीन को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे एक स्लिट है, यहाँ पे एक स्लिट है, तो इसको मैं अभी हटा देता हूँ, वी डोंट नीड दिस, ठीक है, कीप इट, मे बी वी विल नीड दिस। आगे बोला है इफ अ ब्राइट फ्रिंज इज फॉर्म्ड अपोजिट टू वन ऑफ द स्लिट्स, इट्स ऑर्डर इज, हमने पहले ये सेम क्वेश्चन, सेम टाइप का क्वेश्चन सॉल्व किया था, उस केस में इतना था कि वन ऑफ द स्लिट के सामने पहला क्वेश्चन जब सॉल्व किया था तो फिफ्थ डार्क बन रहा था,
दूसरा क्वेश्चन सॉल्व किया था तो सेकेंड डार्क बन रहा था, मतलब इन फ्रंट ऑफ वन ऑफ द स्लिट्स यू हैड फिफ्थ डार्क एंड वन मोर क्वेश्चन वी सॉल्व इन फ्रंट ऑफ वन ऑफ द स्लिट्स वाज सेकेंड डार्क, लेकिन यहां पे आपको बोला है इन फ्रंट ऑफ वन ऑफ द स्लिट्स इज ब्राइट नाउ, नॉट डार्क बट ब्राइट। तो ये डिस्टेंस आपको पता है कितना है, डी बाई टू। और आपको पूछा है कि ठीक है अभी जो भी ब्राइट बनेगा उसका ऑर्डर क्या, तो अब ऐसा एक ब्राइट बन गया, यू हैव वन मोर ब्राइट ओवर हियर एंड ऑफ कोर्स यू हैव मोर ब्राइट बैंड्स। तो ऐसा है, तो आपको ये पूछा है कि ये जो ब्राइट है इसका ऑर्डर कौन सा है, विच ऑर्डर, लेट अस से इट इज टेंथ ऑर्डर, राइट, दिस इज nth ऑर्डर, गुड। तो फ्रॉम द सेम लॉजिक अगर ये nth ऑर्डर है तो nth ऑर्डर का डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर इज एक्स एन, और ये कितना डिस्टेंस है, डी बाई टू, इक्वेशन नंबर वन। बट वेट अ मिनट, डू यू रिमेंबर दैट एक्स एन वॉज ऑल्सो एन लैमडा कैपिटल डी बाय स्मॉल डी, तो फ्रॉम वन एंड टू, From 1 and 2, you have n lambda capital D by small d equal to d by 2. इस d को वहां shift कर दो, तो d square हो गया, lambda d को नीचे shift कर दो, तो n equal to d square upon 2 lambda capital D, option number D, हो गया solve. Next question. In Young's double slit experiment, the 10th maximum of wavelength lambda 1 is at a distance y1 from the central maximum, and the fifth maximum of wavelength lambda 2 is at a distance y2 from its central maximum. Ratio of y1 by y2 is. बहुत सारे books में इसका unnecessarily lengthy सॉल्यूशन दिया है, वी विल डू इट इन अ सिंपल वे, वही है ये, यही है, यू नो एक्शन क्या था, nth ब्राइट बैंड का डिस्टेंस कहां से, सेंटर से, सिर्फ इन्होंने x की जगह क्या बोला है y, सिंपल, तो yn, व्हाट इज yn, n लैम्डा d बाय z, राइट, कैपिटल d स्मॉल d हमने चेंज किया क्या, नहीं किया, मतलब yn इज प्रोपोर्शनल टू n लैम्डा, राइट, मतलब y1 अपॉन y2 is equal to n1 lambda 1 upon n2 lambda 2. n1 कितना है, 10th maximum, मतलब 10th bright lambda 1, और n2 कितना है, 5th maximum, मतलब 5 times of lambda 2, 1 जाए 2 जाए, तो 2 lambda 1 by lambda 2, है क्या कहीं पे, option number A, done, simple. Next question. A narrow slit of width 2 mm is illuminated by a monochromatic light of 500 nanometer. So you have a narrow slit of width 2 mm, मतलब 2 into 10 power minus 3 meter. Okay. Is illuminated by a monochromatic light of wavelength 500 nanometer. Nanometer से meter में जब आओगे तो 10 power माइनस 9 होगा, मतलब अल्टीमेटली 5 इंटू 10 पावर माइनस 7 आ जाएगा. ओके, द डिस्टेंस ऑफ फर्स्ट मिनिमा ऑन ईदर साइड ऑफ द स्क्रीन, ये इंपॉर्टेंट है, ईदर साइड किसका डिस्टेंस, फर्स्ट मिनिमा का, राइट, ऑन अ स्क्रीन विच इज एट अ डिस्टेंस ऑफ 1 मीटर. तो सबसे पहले यू नीड टू अंडरस्टैंड कि आपको बोलना क्या है, इज ए सिंपल थिंग, यू नो व्हाट दे आर आस्किंग यू इज नैरो स्लिट, मतलब डिफ्रैक्शन पैटर्न, क्योंकि एक ही स्लिट बोला है तो वो डिफ्रैक्शन पैटर्न होता है, इंटरफेरेंस में तो होते हैं दो स्लिट, तो डेफिनेटली दे आर टॉकिंग अबाउट डिफ्रैक्शन. आगे द डिस्टेंस बिटवीन द फर्स्ट मिनिमा, द डिस्टेंस, ये बिटवीन यहाँ पे भी नहीं लिखा है, द डिस्टेंस कहाँ पे, डिस्टेंस बिटवीन, क्यों, किसके बिटवीन, between the first minima on either side, first minima, और minima भी ये word कहाँ use करते हो, diffraction, मतलब ऐसा है कि आपके पास you have first minima, अगर आपको याद होगा, if you remember,
सेंट्रल मैक्सिमम के दोनों साइड पे होता है फर्स्ट मिनिमा, उसके बाद होता है सेकेंडरी मैक्सिमा, तो ऐसा कुछ आपको मिलता है राइट। अब आपको पूछा क्या है, आपको पूछा है ये जो फर्स्ट मिनिमा है, फर्स्ट मिनिमा है कहां पे, इधर साइड, मान लो ये सेंटर ऑफ द स्क्रीन है, तो ये हो गया फर्स्ट मिनिमा ऑन अपर साइड, ये हो गया फर्स्ट मिनिमा ऑन लोअर साइड राइट। तो डिस्टेंस बिटवीन फर्स्ट मिनिमा ऑन इधर साइड, मतलब फर्स्ट मिनिमा ऑन अपर साइड एंड द फर्स्ट मिनिमा ऑन लोअर साइड, इसका डिस्टेंस पता नहीं क्या, पता है इसको क्या बोला था हमने, विड्थ ऑफ सेंट्रल मैक्सिमम, मतलब घुमा फिरा के क्या पूछा है, विड्थ ऑफ सेंट्रल मैक्सिमम। और अगर आपको याद होगा तो ये जो विड्थ ऑफ सेंट्रल मैक्सिमम है इसका फॉर्मूला टू लैम्ब्डा कैपिटल डी बाय स्मॉल डी, वेयर स्मॉल डी इज नथिंग बट इट इज नथिंग बट विड्थ ऑफ द स्लिट, ये स्मॉल डी मतलब यहाँ पे एक ही स्लिट है उसका विड्थ है स्मॉल डी, ये इंटरफेरेंस का स्मॉल डी नहीं, उसमें दो स्लिट्स का जो डिस्टेंस होता है वो होता है स्मॉल डी, गुड राइट। अब यू विल हैव टू पुट दिस वैल्यूज, 2 × व्हाट इज लैम्ब्डा, 5 × 10⁻⁷, करेक्ट राइट। और कैपिटल डी कितना है, 1 और ए कितना दिया है, 2 नैनोमीटर बोला है आपको, ओके तो इट इज नॉट गोइंग टू बी 2 नैनोमीटर ऑफ कोर्स, चेक कर लेते हैं हम लोग, व्हाई नॉट, वी विल सी व्हाई नॉट, ओके तो 2 नैनोमीटर दिया है ना आपको, ओके तो लेट अस सी, लेट अस पुट 2 × 10⁻⁹ नैनोमीटर मतलब -9 करेक्ट। अब ऑब्वियसली ये ऊपर जाएगा, ये हो तो कैंसिल हो गया, ऊपर गया तो कितना आया, 5 × 10⁻+2 ना, अरे ये प्लस होगा कि नहीं, हाँ तो 500 मीटर है क्या, 500 मीटर नहीं, मतलब समथिंग इज रॉन्ग, तो ऑब्वियसली व्हाट इज रॉन्ग इज ये नैनोमीटर नहीं है, ये है मिलीमीटर, इसलिए मैंने यहाँ पे सीधा सीधा 10⁻³ पहले ही लिख दिया, तो ये क्या है मिलीमीटर। अब मिलीमीटर डाल के देखते हैं, फिर भी आंसर नहीं आएगा, कैंसिल एंड कैंसिल, तो ये आ जाएगा 5 और ये ऊपर जाएगा 10⁻⁴, −7 + 3, इसका 10⁻⁴ का −1 इसको दे दो, 0.5 × 10⁻³ मीटर, व्हाट इज 0.5 × 10⁻³ मीटर, 0.5 mm, 10⁻³ mm, मतलब यहाँ पे भी करेक्शन है, मतलब यहाँ पे भी ये nm नहीं ये mm है, तो ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट द डिस्टेंस बिटवीन टू सोर्सेस इज 0.1 mm, मतलब यहाँ पे स्मॉल डी आपको दिया है 0.1 mm, mm मतलब 10⁻³, और ये 0.1 मतलब 10⁻⁴ राइट, तो पहले से ही बता दो ये 10⁻⁴ मीटर है। द डिस्टेंस ऑफ द स्क्रीन फ्रॉम द सोर्स इज 20 सेंटीमीटर, मतलब कैपिटल डी इज 20 सेंटीमीटर, मतलब 10⁻², मतलब 2 × 10⁻⁹ मीटर, ओके। वेवलेंथ ऑफ लाइट यूज्ड इज 5460 angstrom, मतलब 10⁻¹, ओके तो इसको लिख देंगे 546 × 10⁻⁹ मीटर राइट। देन एंगुलर पोजिशन ऑफ फर्स्ट डार्क फ्रिंज, एंगुलर पोजिशन ऑफ फर्स्ट डार्क फ्रिंज, तो अगर आपको याद होगा होता क्या है, होता ऐसा है कि आपके पास सेंटर पे है मैक्सिमम मतलब ब्राइट फ्रिंज, देन you have what you have is dark, ये first dark आ गया, ये आ गया आपका screen, okay, और ये है screen का center, good। आपको पूछा है angular position,
एंगुलर पोजिशन, किसका एंगुलर पोजिशन? फर्स्ट डार्क का, मतलब बेसिकली दे आर आस्किंग यू दिस एंगल, दिस एंगल ओवर हियर दैट इज थीटा, राइट। इफ यू रिमेंबर, मैंने आपको बताया था, बाय द वे डू यू रिमेंबर व्हाट इज द डिस्टेंस ऑफ, किसका डिस्टेंस? फर्स्ट मिनिमम का, फर्स्ट डार्क बैंड का, कहां से? सेंटर से। डू यू रिमेंबर? xm इक्वल टू 2m माइनस 1 लैम्डा कैपिटल d बाय स्मॉल d, फॉर फर्स्ट m इक्वल टू 1, तो x1 इज 2 इनटू 1, 2 माइनस 1 मतलब 1 लैम्डा d बाय d, करेक्ट। ये है लीनियर पोजीशन, मतलब सेंटर से कितने डिस्टेंस पे, तो सेंटर से कितने डिस्टेंस पे पहला ब्राइट पहला डार्क बना लैम्डा d बाय d। मैंने आपको बताया था एंगुलर के लिए सिर्फ कैपिटल डी को छोड़ देना, राइट। ये लीनियर है, ओके, दिस इज लीनियर पोजीशन। एंगुलर पोजीशन चाहिए थीटा, तो ये आता है एक्स वन बाय कैपिटल डी मतलब लैम्डा बाय डी स्मॉल डी, ये है एंगुलर पोजीशन। तो आपको ये एंगुलर पोजीशन फाइंड करना है, मतलब आपको फाइंड करना है जस्ट लैम्डा बाय d. What is lambda? 5, 4, 6 10 power minus 9 upon 10 power minus 9 upon d. d kitna hai? 10 power minus 4. Correct? Right? So, ye upar jayega. So, jayega plus matlab 5, 46 into 10 power minus 5. Correct? करेक्ट है ना, करेक्ट है कैलकुलेशन। ऐसा एक भी आंसर नहीं दिखेगा, क्यों? क्यों? क्योंकि लैम्ब्डा मीटर में, डी मीटर में, तो एंगल रेडियन में, क्योंकि ऐसा यूनिट इज रेडियन, तो ये रेडियन है। गुड, तो रेडियन से आप कन्वर्ट कैसे करते हो, डिग्रीज में कैसे जाते हो? 546 इंटू 10 पावर माइनस 5 180 बाय पाई, ये आ गया कन्वर्जन फैक्टर। और मैंने आपको कल ही बताया, जस्ट इन लास्ट सेशन, 1/π 0.1π, तो 1/π, एक काम करो, ये 546, ये 180 का जीरो इसको दे दो, ये 18 बन गया, ये 10 पावर माइनस 4 हो गया, और 1/π is 0.1π। गुड, अब ऐसा करो, 546 इंटू 18 इंटू 10 पावर माइनस 5, क्योंकि 0.1 और ये 10 पावर माइनस 4, करेक्ट। पाई कितना होता है? 22/7, राइट। अब ये जानबूझ के किया मैंने, देयर इज समथिंग व्हिच इज गोइंग टू हैपन हियर, सेवन सेवन जा 49, उसके बाद हाँ 7, 8 जा, पक्का फिक्स ऐसा बोल रहे हो आप? ओके, 56, चलो मान लेते हैं। गुड, अब व्हाट यू हैव टू डू इज, व्हाट इज 22 इनटू 18? अरे इतना क्यों सोचना है, इतना नहीं सोचना होता है। क्यों नहीं सोचना होता है? क्योंकि 22 इनटू 20 इज 440, हमने 22 इंटू 18 करना था, हमने 22 इंटू 20 कर लिया, मतलब 22 को दो बार एक्स्ट्रा काउंट कर लिया, तो 440 में से 44 जाएगा, 396, तो यह आ जाएगा 78 इंटू 396 इंटू 10 पावर माइनस 5। गुड, समथिंग इज रॉन्ग, फॉर्मूला डिवाइड बाय, एग्जैक्टली, दिस इज वेयर यू नीड टू पे अटेंशन, क्योंकि ये गया तो सब गया, राइट। तो ये नीचे जो एक्स्ट्रा 2 आएगा ना, ये 2, दिस 2 इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज अब आपका आंसर अदरवाइज डबल आ जाता, तो इसको 2 कर दिया, व्हाट इज दिस? 39, वेरी गुड। तो अब एक काम करेंगे, ये आ गया 39, ये क्या है 396, मैं काम करता हूं, इसको लिख देता हूं
39.6, और ये जो पांच था इसमें से एक माइनस वन 396 तो देखेगा कितना बन गया, बराबर 39.6, 40 मान लो, व्हाट इज 40 × 40, 1600, करेक्ट, 1600 और 10^-4 0.16, ऑप्शन नंबर बी, डन. सो दैट्स इट फॉर टुडे.